हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि इसमें बहुत सारी बारिश हो रही है यार। हम लोग एकदम परेशान हो गए दुकान पे जाने के लिए। जब हम सोच रहे हैं कि निकले तो बारिश आ जा रही थी, लेकिन कोई बात नहीं, हम निकल गए बारिश में ही भीगते हुए आ गए अपनी दुकान पे। सामने ये रही हमारी दुकान बारिश में भीगती हुई, लेकिन कोई दिक्कत नहीं, हमने काफ़ी इंतजाम कर रखा है। जल्दी से फटाफट आइटम तैयार किए भाई। सामने 2-4 लोग आ गए हमारे यहाँ पे। बबन भैया इंतजार कर रहे थे मंचूरियन, जल्दी जल्दी मंचूरियन निकाले। बबन भैया के लिए 2 प्लेट मंचूरियन लगे। देखिए भाई, बोले थे जल्दी जल्दी करो, कोई बात नहीं, इनका ऑर्डर हमने ले लिया। बाकी बात 2-4 और कस्टमर आए, थैंक यू, और कमेंट में बताएं।